राजस्थान में कफ सिरप से 2 बच्चों की मौत के बाद पूरे देश में सनसनी फैल गई है। खबरों की माने तो राजस्थान और मध्य प्रदेश में अब तक 11 बच्चों की मौत हो चुकी है। ऐसे में राजस्थान की सरकार अब एक्शन मोड में नजर आ रही है। मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा ने बड़ा कदम उठाते हुए राज्य ड्रग कंट्रोलर राजाराम शर्मा को निलंबित कर दिया है और जयपुर स्थित कायसन फार्मा के द्वारा बनाई गई सभी 19 दवाओं के वितरण पर तत्काल प्रभाव से रोक लगा दी है। स्वास्थ्य और चिकित्सा विभाग का कहना है कि दवा मानक तय करने की प्रक्रिया में कथित रूप से अनियमितता पाए जाने के कारण ड्रग कंट्रोलर को निलंबित किया गया है। विभाग ने एडवाइजरी जारी कर डेक्स्ट्रोमेथोर्फन दवा के इस्तेमाल को लेकर सख्ती बरती है। हेल्थ डिपार्टमेंट की प्रमुख शासन सचिव गायत्री राठौड़ का कहना है कि केंद्र सरकार पहले से ही 2021 में 4 साल से छोटे बच्चों को यह दवा नहीं देने की एडवाइजरी जारी कर चुकी है। ऐसे में अब ड्रग कंट्रोलर ऑफ इंडिया ने दोबारा सख्त लहजे में कहा है कि 2 साल से कम उम्र के बच्चों को खांसी और जुकाम की दवा ना लिखी जाए। हालांकि 5 साल से बड़े बच्चों को यह दवा दी जा सकती है, लेकिन डॉक्टर की सलाह पर। आपको बता दें कि इसी के साथ शनिवार को राजस्थान सरकार पूरे प्रदेश में घर घर सर्वे अभियान शुरू करेगी, जहां आशा, एएनएम और सीएचओ आमजन को जागरूक करेंगे कि वे बिना डॉक्टर की सलाह के खांसी जुकाम की दवा ना लें।